देखो भाई सुअर को कैसे मगरमच्छ कैसे काटने पड़ा है। देखो ऐसा हुआ है जिराफ सब। अब देखो कैसे इसको कैसे पकड़ लिया टाइगर हुआ था। और देखो फिर इसको भी पकड़ लिया। देखो एलिफेंट का सूंड ही पकड़ लिया, मुंह पकड़ लिया। तो हिरन भाग गया। देखो इसका कैसे भाग